और बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना अस्तव्यस्त कलानी ताती 14 ରୁ 19 जाए निया वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुंत नरसिंहा क्रिएशंस पेजाल। तेबे केउ जिला को सतर्क सूचना जारी कर जाइछि, केउ जिले में अधिक ताती रहिबो, केउ जिले में निया वर्षा हेबो, कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्व वीडियो गोटा लाइक करंतु, जदि पारुछंती आपणकर संग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती, तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे एबेठारु गरम अस्तव्यस्त कलानी, आसंता सप्ताह बेलू छटपट करिबो, तातीरे संतुल होइजिवे राजधानीवासी। आसंता 14 ରୁ 19 तारिख पर्यंत आकाशरू निया बर्षिला भली खरा हेबो, पारद 40 ରୁ 41 डिग्री सेल्सियस रहिबो। एमितिकी पूर्वानुमान करिछि विदेशी पाणीपाग संस्था वेदर। जदि एमिति हुए पौर भोट रे सरगरम होइथवा राजधानी रे प्रचार को झाई पकाई देबो। एभली निर्दयी खरारे बुली बुली प्रचार करियो बेले नाकेदम होइजिबे प्रार्थी और समर्थक। यही पूर्वानुमान कहूँ 14 तारिख बेलू भुवनेश्वर तापमात्रा 40 डिग्री छुईज, 15 तारिख में आउ 1 डिग्री बढ़ी 41 डिग्री सेल्सियस पार कर, 18 तारिख जाए 41 डिग्री लेखाएं रहिबो, 19 रे सामान्य कमी 40 डिग्री हेबो। तापरे सप्ताह पर्यंत पारद 37 डिग्री पाखापाखि रहिबो। तेबे रविवार भुवनेश्वर तापमात्रा 34.4 डिग्री सेल्सियस रहिथिला, जहाँकि गतकाली ठारू सामान्य कम। एभली स्थिति दिने 2 दिन रहिबो। 10 किंबा 11 तारिख बेलू भुवनेश्वर में पारद 38 ରୁ 49 डिग्री छुईजिबो। सतर्क रुहंतु एवं सावधान रुहंतु, आगको आसुची निया वर्षा। तो इथिला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना। आगको अधिक डिटेल्स इनफॉरमेशन पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत थैंक यू, टेक केयर, जय जगन्नाथ, जय भारत।